Good morning, dear students. In our previous video, we have recited the poem On the Desert by William Wetmore Story. Now, let us understand the poem line by line. All around to the wound of the vast horizons round, all sand, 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 all whirling, glaring sand, on my camel's hump I ride. In the poem, the writer of the poem speaks through a traveler. Okay, and he is riding on his camel's hump on the desert. The traveler is saying that all around to the wound, jahan tak, all around wherever his eyes can see. Horizons means the line where sky and the land meet together. So the traveler is saying that जहाँ भी उसकी आईज देख सकती हैं, जहाँ तक जहाँ पे आकाश और धरती मिलते हुए नज़र आते हैं, जो डेजर्ट है और स्काई है मिलता हुआ नज़र आता है, वहाँ तक उसे केवल रेत ही रेत नज़र आ रही है. ऑल बर्निंग ग्लैरिंग सैंड, ऑल मीन्स जलती, सभी जलती हुई ग्लैरिंग चमकीली बट अनप्लीजेंट सैंड. ऑन माई कैमल्स हम्प आई राइड, और मैं अपने कैमल की हम्प पर क्या कर रहा हूँ, राइड कर रहा हूँ. As he sways from side to side with an awkward step of pride and his scraggy head uplifted and his eyes so long and bland. As the camel moves slowly from side to side and he's putting his legs with carelessly step of pride and his scraggy, the camel's very thin head is uplifted and his eye is very deep and dull. The poet is saying that जैसे जैसे उसका कैमल स्लोली स्लोली साइड टू साइड मूव कर रहा है, बहुत ज़्यादा वो क्लम्सी स्टेप के साथ चल रहा है, केयरलेसली चल रहा है, एंड हिज स्क्रैगी हेड अपलिफ्टेड, और जो उसका पतला सा जो वेरी थिन हेड है वो क्या है, अपलिफ्टेड है, एंड हिज आई, उसकी आईज जो हैं वो बहुत ज़्यादा डीप हैं और डल हैं. नथिंग इज नियर इन द बियर, देर इज नथिंग इज नियर, कुछ भी पास में नहीं है, एंड नथिंग इज क्लियर, और कुछ भी साफ दिखाई नहीं दे रहा है, मतलब कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, ओनली द डेजर्ट. And the shimmering atmosphere with the shadow on the sand, the shadow of the camel on the sand. All alone as I ride over the desert's ocean wide, it is ever at my side, it haunts me, it pursues me if I flee, if I stand. And the atmosphere, there was very hot, the atmosphere of there is very hot, जो वहाँ का वातावरण है वो बहुत ज़्यादा गर्म है. And there is nothing but only the shadow of the camel is looking on the desert. जो वहाँ पे चारों तरफ कुछ भी नहीं है, केवल जो मेरे कैमल की शेडो है वो मुझे दिख रही है. All alone as I ride, और मैं अकेला ही उस पर ride कर रहा हूँ. Over the desert, ocean wide, the desert is looking ocean wide, सागर जैसी विशाल नज़र आ रही है, क्या ocean, sorry desert. It is ever at my side, जहाँ तक भी मैं देख सकता हूँ मुझे सागर जैसी विशाल डेजर्ट नज़र आ रही है. The traveler is feeling that it haunts me, ये मेरा घोस्ट की तरह पीछा कर रही है. If I flee, अगर मैं बचना चाहता हूँ फिर भी मैं नहीं बच सकता, because there is only sand, nothing else. Not a sound all around, there is no sound all around, वहाँ पे कोई भी साउंड नहीं है, चारों तरफ कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है. सेव द पैडेड वीट एंड बाउंड ऑफ द कैमल ऑन द सैंड, ऑफ द फीट ऑफ द कैमल ऑन द सैंड, नॉट अ वर्ड इज इन द एयर, दो द सन विद ग्लेयरिंग स्टेयर इज फ्लाइंग एवरीवेयर. वहाँ पर कोई भी किसी भी प्रकार की वॉइस नहीं आ रही, एक्सेप्ट द वॉइस ऑफ पैडेड वीट एंड बाउंड. जैसे कि आपने हॉर्स को मूव करते हुए देखा होगा रोड पे, तो उसके जो चलने की आवाज़ आती है वैसी ही आवाज़ आ रही है कैमल के फीट की ऑन द डेजर्ट पर.
पोइट को वही आवाज़ आ रही है और कोई सी आवाज़ उसे नहीं आ रही है. नॉट अ वर्ड इज़ इन द एयर, देयर इज नो वर्ड इज इन द एयर टू द सन. लेकिन जो सन है विद बर्निंग स्टेयर, जो सन की रेज है वो बहुत ज़्यादा जलती हुई और स्टेयर मीन्स घूरती हुई नज़र आ रही है. स्ट्राइंग एवरीवेयर मीन्स चारों तरफ वो बहुत ज़्यादा अनप्लीजेंटली इम्पोलाइटली सब पर पड़ रही हैं, बहुत ज़्यादा क्रुअल्टी तरह से पड़ रही हैं, मीन्स निर्दयी तरह से. ओके, ओवर द येलो थर्स्टी डेजर्ट सो डेजोलेटली ग्रैम. चारों तरफ जो सन की रेज है वो प्राइम कर रही हैं ओवर द येलो, जो पीली रेत है इस पर. और ये रेत कैसी है? थर्स्टी, इट इज़ अ थर्स्टी डेजर्ट. सो डेजोलेटली ग्रैंड एंड इट लुक्स वेरी एम्प्टी, बहुत ज़्यादा एम्प्टी है, सैड है और लार्ज है. बहुत ज़्यादा एम्प्टी, सैड और लार्ज डेजर्ट पर जो सन की रेज है वो फ्राइंग कर रही है. सो दिस इज़ योर पोयम ऑन द डेजर्ट. फ्रेंड्स, आई होप दैट नाउ यू हैव अंडरस्टूड द पोयम. थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे.